हेलो दोस्तों, आज हम एक पैनासोनिक का एसी देखने जा रहे हैं जिसका इनडोर पे आवाज़ आ रहा है। तो देखते हैं इस पैनासोनिक एसी में इनडोर से किस वजह से आवाज़ आ रहा है, कहाँ से आवाज़ आ रहा है। तो इस पैनासोनिक का एसी को चेक करते हैं। एक स्प्लिट एसी है, इसमें साउंड खड़खड़ खड़खड़ करके कस्टमर से बात हुआ था, बता रहे खड़खड़ाहट की आवाज़ आ रहा है। तो देखते हैं आगे इसमें क्या दिक्कत आ रहा है। तो इस वीडियो में बने रहे। देखिए, ये इंडोर के पास से खड़खड़ाहट का आवाज़ आ रहा है अभी। तो इसको हम चेक करेंगे। इंडोर में खड़खड़ खड़खड़ करके आवाज़ आ रहा था। तो इस इंडोर के पास बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। तो हम इसका फ्लैप खोल कर देखेंगे फ़िल्टर की क्या स्थिति है। फ़िल्टर बहुत ज़्यादा चौक है, इसका बहुत गंदा है। देखिए, इतना ज़्यादा खड़खड़ा इस तरह का जो साउंड आ रहा है वो नहीं आना चाहिए था। जो अभी आ रहा है वो आवाज़ का अलग रहता है, लेकिन अभी लग रहा है कुछ टच कर रहा है अंदर में। ब्लोअर में कुछ टच कर रहा है, या ब्लोअर में कहीं कुछ बूस्ट वगैरह ढीला भी हो सकता है, बूस्ट फ्री हो जाता है, या उसमें ग्रीस लगा रहता है, वो ग्रीस सूख जाता है तो आवाज़ आ जाता है कहीं कहीं। तो इस मशीन में देखते हैं आगे क्या है। तो इसको पहले हम इंडोर को क्लीन कर लेते हैं। इंडोर के ऊपर गंदा था तो उसको क्लीन कर लेंगे। अभी हम इसको खोलकर ड्रेनेज खोलेंगे। ड्रेन को, जो ड्रेन प्लेट है, पहले हम नीचे से आवाज़ चेक कर ले रहे हैं। आवाज़ यहाँ पे आ नहीं रहा है, कहीं जाने लगाने पर कुछ ऐसा टच कर रहा है, वो देख रहे हैं। कुछ टच तो कर नहीं रहा है। कभी कभी होता है प्लेट से ढीला रहता है तो वहाँ से आवाज़ आते रहता है। प्लेट से ढीला नहीं था। इसका हम ड्रेनेज कवर निकाल लिए हैं। ड्रेनेज कवर निकालने के बाद उसमें हल्का पानी को हम मग में रख लिए और इसका बूस बाहर निकाल कर देखेंगे। इस बूस को निकालने पर पता चल रहा है कुछ ढक जैसा बूस के पास। तो बूस को हम बाहर निकालेंगे। बूस बाहर निकाल कर देखेंगे तो इसमें पूरा सूखा हुआ था। इसमें हम वैसलीन लगाकर, अगर ग्रीस नहीं है तो ग्रीस की जगह पर वैसलीन लगा देंगे। तो हमारे पास ग्रीस नहीं था तो वैसलीन लेकर बूस के अंदर हम लगा देंगे। बूस में वैसलीन लग जाएगा तो वो एंटी मॉइस्चर फ्री हो जाएगा, खड़खड़ाहट का आवाज़ नहीं करेगा, वो सॉफ्ट हो जाएगा। वहाँ पे हार्ड हो गया था, इसके कारण वहाँ से आवाज़ आ रहा था। तो वैसलीन हम इसके अंदर डालकर फिर ब्लोअर में इंसर्ट करेंगे। तो ब्लोअर में इंसर्ट करके फिर मशीन को चेक करके देखेंगे आगे इसमें फिर साउंड आ रहा है या सही हो गया। तो पहले हम इसको इंसर्ट कर लेते हैं, और इंसर्ट अगर साउंड आएगा फिर भी तो हम ब्लोअर को खोलकर हल्का बाएं की तरफ, मतलब जिधर बूस है उस तरफ की तरफ ब्लोअर को हम साइड कर देंगे, जिससे होगा बूस में सही तरह से ये ब्लोअर आ जाएगा। अगर घिस गया होगा तो अपने जगह पे आ जाएगा, नए जगह पे। जैसे कि उसका बूस जो कटा होगा तो आगे जाने पर साउंड लेस हो जाएगा, साउंड नहीं आएगा। तो इसको हम पहले फिट कर लेते हैं। फिट करके देखते हैं आगे क्या होता है। तो अभी हम इस बूस को, हालांकि नीचे में ये दिक्कत था, इसके लिए थोड़ा दिक्कत हो रहा है। नीचे में ये मछली का जो बॉक्स रहता है, कस्टमर लोग रखे हुए थे तो उस पे चढ़ नहीं सकते थे, वो फूट जाता। तो दूर से घोड़ंची पर चढ़ के लगाने में कुछ दिक्कत हो रहा है, नहीं तो साइड से लग जाता घोड़ंची तो आसानी से लग जाता, निकालने में कोई दिक्कत नहीं होता। फिर भी हुआ, कुछ दिक्कत हुआ है लेकिन काम हो गया। अभी हम ड्रेनेज को लगाकर मशीन को चालू करके देखेंगे आवाज़ आ रहा है या नहीं। अगर आवाज़ आ रहा है होगा फिर आगे चेक करेंगे। अभी मशीन तो ऊपर चल रहा है, साउंड नहीं आ रहा है। साउंड आता तो फिर से इसको ब्लोअर को साइड करके फिर चेक करते। अभी साउंड नहीं आ रहा है, मशीन ऊपर चल रहा है। अब हम इसको कवर कर देते हैं। कवर, इसका जो ग्रिल कवर है वो उसको लगाकर मशीन को ऑन करेंगे।
और देखेंगे मशीन सही चल रहा है या साउंड आ रहा है। और ये सारे स्क्रू को हम कस लेते हैं सही से कवरिंग करके। और ये सारे लॉक को लगाकर इसमें स्क्रू स्क्रू नीचे में 3 रहता है, एक ऊपर इसमें 4 ही स्क्रू रहता है। और एक आपका डिस्प्ले के नीचे रहता है, जो डिस्प्ले का वायर निकला हुआ है वहाँ पे रहता है कवर। वो 4-5 स्क्रू इसमें रहता है। तो हम फिलहाल इसको कस ले रहे हैं। कसने के बाद इसको मशीन को ऑन करके चेक कर लेंगे। मशीन में साउंड आ तो नहीं रहा है, हालांकि इसे आ नहीं रहा था तो अभी भी नहीं आना चाहिए साउंड आता तो कवर के बाहर भी आ रहा था, इसे पिछले देखे होंगे साउंड उस समय भी आ रहा था। अभी साउंड खड़खड़ाहट का नहीं आ रहा है। तो हम इसको ऑन कर लेंगे साफ करके। मशीन में अभी पावर दिलवाते हैं तो मशीन को ऑन करेंगे तो देखेंगे मशीन प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं। तो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हर टाइप का वीडियो मिलेगा। जो हमारे पास जो मिलता है नया नया फॉल्ट, उसी का हम वीडियो बनाते हैं। और नहीं तो सभी प्रॉब्लम का वीडियो बहुत सारे अवेलेबल हैं यूट्यूब वगैरह पर। जो यूनिक प्रॉब्लम आता है वो ही कोशिश करते हैं बनाए, जो नया नया फॉल्ट आए। तो अभी ये कुछ हमको नया टाइप का आवाज़ दिखा था तो इसको बनाए थे। मशीन सही काम करना है। और भी कंपनी का जो साउंड आने का समस्या होता है वो उससे ही आता है, या कभी कभी ग्रिल टूट के अंदर में टच करने लगता है तो भी आता है। तो मशीन ओके हो गया। एसी को चेक किया तो पता चला है इसका बूस्ट जो था इसमें ग्रीस लगा रहता है, वो ग्रीस सूख गया हुआ था। इसके वजह से इसमें साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा था। तो ये एसी ओके हो गया है। इसका ब्लोअर का जो बूस्ट था उसमें प्रॉब्लम था, तो ये इसमें हम वैसलीन लगाकर क्लीन कर दिए हैं। तो मशीन ओके हो गया है।